16 जुलाई 2020 का राशिफल। आज का पंचांग। दिन गुरुवार, श्रावण मास, कृष्ण पक्ष, एकादशी का राशिफल। आज का दिशाशूल दक्षिण। आज का राहुकाल दोपहर 1:30 से अपराह्न 3 बजे तक। आज का पर्व एवं त्योहार कामदा एकादशी व्रत। विशेष सूर्य की कर्क संक्रांति, सूर्य दक्षिणायन। मेष राशि। आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। आपसी रिश्तों में मधुरता आएगी। स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने की आवश्यकता है। व्यावसायिक प्रयास फलीभूत होंगे। वृष राशि। किसी कार्य के संपन्न होने से आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। पारिवारिक दायित्व की पूर्ति होगी। उपहार या सम्मान में वृद्धि होगी। शिक्षा के क्षेत्र में प्रगति होगी। मिथुन राशि। शाही खर्च से बचना होगा, अन्यथा कर्ज की स्थिति आ सकती है। मौसम के रोग से बचें, खास तौर से सर्दी, खांसी व उदर विकार से। वाणी पर संयम रखें। कर्क राशि। पारिवारिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी। आर्थिक पक्ष में सुधार होगा। जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। पिता और धर्म गुरु का आशीर्वाद और पुरुषार्थ का सुखद परिणाम मिलेगा। सिंह राशि। उच्च अधिकारी से सहयोग लेने में सफल होंगे। स्वास्थ्य के प्रति उदासीन न रहें। जीवन साथी से व्यर्थ का वाद विवाद हो सकता है। रचनात्मक प्रयास फलीभूत होंगे। कन्या राशि। आर्थिक योजना फलीभूत होगी। रिश्तों में मधुरता आएगी। संतान के दायित्व की पूर्ति होगी। पारिवारिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी। यात्रा देशाटन की स्थिति है, लेकिन सचेत रहें। तुला राशि। उपहार या सम्मान में वृद्धि होगी। धन, सम्मान, यश, कीर्ति में वृद्धि होगी। रचनात्मक कार्यों में सफलता मिलेगी। शिक्षा प्रतियोगिता के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। वृश्चिक राशि। दाम्पत्य जीवन सुखमय होगा। बुद्धि कौशल से किया गया कार्य संपन्न होगा। सामाजिक कार्य में सफलता मिलेगी। चल या अचल संपत्ति के मामलों में भी सफलता का योग है। धनु राशि। आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। व्यावसायिक कार्यों में सफलता मिलेगी। चल या अचल संपत्ति के मामलों में भी सफलता का योग है। मकर राशि। उपहार या सम्मान में वृद्धि होगी। जीविका के क्षेत्र में आशातीत प्रगति होगी। शासन सत्ता का सहयोग मिलेगा। पारिवारिक जीवन सुखमय होगा। धैर्य बनाए रखें। कुंभ राशि। रचनात्मक कार्यों में सफलता मिलेगी। किसी कार्य के संपन्न होने से आपके प्रभाव तथा वर्चस्व में वृद्धि होगी। पिता अथवा धर्म गुरु का सहयोग मिलता रहेगा। मीन राशि। संतान के दायित्व की पूर्ति होगी। मैत्री संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। जीवन साथी का सहयोग एवं सानिध्य मिलेगा। संबंधों में निकटता आएगी। आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। तो मित्रों, ये रहा आज का आपका राशिफल। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।